हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी सर्दी, खांसी या फिर कफ का प्रॉब्लम है उसे कैसे छुटकारा पाना है। तो गाइस, आज की ये बेस्ट एंड इजी होम रेमेडी स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले 1 ग्लास पानी गर्म करने के लिए रख दीजिए। उसके बाद गैस ऐड करना है हाफ टेबल स्पून जीरा। बाद गैस ऐड करना है ब्लैक पेपर, 6 या 7 ब्लैक पेपर ऐड करना है। गैस इसे उंगली में क्रश करके लेना। गैस अभी पानी गर्म हो गया है तो इसमें हम ऐड करेंगे जो हमें पाउडर बनाया था, वो हम ऐड कर देंगे। एंड उसके बाद गैस ऐड करना है गुड़। ऐसे मिक्स करना है गैस। अभी थोड़ा आधा इसका पानी हो जाए तो गैस को बंद करना है। तो गैस हमारा ये पानी अभी गर्म हो चुका है तो हम इस गैस को बंद कर देते हैं। उसके बाद गैस एक छन्नी की मदद से एक ग्लास में ये पूरा जो पानी है निकाल कर ले लीजिए। अगर आप ये छोटे बच्चे को देना चाहते हो तो हाफ क्वांटिटी में दे दीजिए। इससे क्या होगा गैस, जो पुराने से पुराना भी कफ का प्रॉब्लम हो कम हो जाएगा। गैस ये जो नुस्खा है पुराने से पुरानी सर्दी या फिर खांसी या आपको कफ हो गया तो कम करने में हेल्प करता है। एंड गैस इसको ज़्यादा गर्म भी नहीं पीना है, थोड़ा सा नॉर्मल ठंडे होने के बाद पीना है। साथ ही गैस अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए।